स्वागत है। आज हम बात करेंगे इरेक्टेशंस के बारे में। अगर आपको खाते ही डकार आती है और ये समय समय पर आती रहती है तो 1 पॉइंट ट्रीटमेंट में इसका बहुत ही आसान सा तरीका है। 1 पॉइंट ट्रीटमेंट में इरेक्टेशंस यानी अगर आपको खाते समय डकार आती है और सब समय आती रहती है तो आपको बियोल मैग्नेट लेना है जिसके 2 साइड है, येलो और व्हाइट, और आपके हाथ के फ्रंट साइड के CV2 पॉइंट पे मैग्नेट का व्हाइट साइड सर्जिकल टेप से स्टिक करना है और येलो साइड आपकी तरफ रहेगा। सर्जिकल टेप आपको पास के मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। बियोल मैग्नेट और चार्ट ऑर्डर करने के लिए हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स देखिए। हमारे और भी वीडियोस के लिए लॉग ऑन कीजिए www.lionsactiontv.com। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।